तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास मित्सुबिशी का स्प्लिट एसी है और उस एसी में एयर कटिंग का साउंड आ रहा है और आपका एसी प्रॉपर कूलिंग नहीं कर रहा है, एसी को रूम कूल करने में काफी ज्यादा वक्त लग रहा है, तो आज के वीडियो में इस समस्या का सलूशन बताऊंगा। अगर आप टेक्नीशियन है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है और आप कस्टमर है तो आप भी इस समस्या को ठीक करवा सकते हैं और आप बहुत ही आसानी से अपने एसी को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अभी मैंने एसी की एयर थ्रो को चेक करने के लिए कागज को चिपकाया है, जिससे कि एयर थ्रो का पता चल सके कि एयर प्रॉपर आ रही है या नहीं। आप देख सकते हैं कि ब्लोअर से प्रॉपर हवा नहीं आ रही है। आप एयर कट की आवाज को सुन भी सकते हैं। आप ग्रिल टेम्परेचर को भी देख सकते हैं, जो कि बिल्कुल भी कम नहीं हो रहा है। इस समस्या को ठीक करने के लिए सबसे पहले एसी को ऑन करेंगे और जब आउटडोर यूनिट ऑन हो जाए तब आउटडोर यूनिट के साइड वाले दोनों नट को खोलें। अब आप 5 नंबर की अलेंकी से पतले वाले डिस्चार्ज पाइप को टाइट करें। अब 1 मिनट के बाद आप 5 नंबर की अलेंकी से मोटे वाले सक्शन पाइप को टाइट करें। अब आप एसी को मेन स्विच से ऑफ कर दें। अब इंडोर यूनिट के फ्रंट कवर के सभी स्क्रू को खोलें। अब इंडोर यूनिट के कवर को नीचे से ऊपर की तरफ उठाकर बाहर निकाल लें। अब इंडोर यूनिट टू आउटडोर यूनिट सप्लाई वायर को खोलकर हटा दें। अब 4 नंबर अलंकी टूल्स से इंडोर यूनिट के नीचे वाले लॉक को खोलकर यूनिट को ऊपर उठा ले। अब इंडोर यूनिट के पाइप को खोलकर अलग कर लें। अब इंडोर यूनिट को नीचे उतार ले। अब हम ट्रेन असेंबली के स्विंग मोटर को खोलकर ड्रेन असेंबली को अलग निकाल लेंगे।
आप देख सकते हैं कूलिंग कॉइल और ब्लोअर में काफी ज्यादा डस्ट जमा हुआ है। अब हम पावर सर्किट बोर्ड के सभी स्क्रू को खोलकर पावर सर्किट बोर्ड को अलग निकालेंगे। पावर सर्किट बोर्ड से फैन मोटर के कनेक्टर को अलग निकाल ले। अब फैन मोटर के कवर के सभी स्क्रू को खोलकर और ब्लोअर के स्क्रू को खोलकर फैन मोटर को अलग हटा लें। अब कूलिंग कॉइल के दूसरे साइड के स्क्रू को खोलें। अब कूलिंग कॉइल को एक साइड से ऊपर उठाकर ब्लोअर और फैन मोटर को हटा ले। अब कूलिंग कॉइल को मेन बॉडी से अलग निकाल ले। इंडोर यूनिट के सभी खुले हुए पार्ट्स को आप देख सकते हैं। एसी के कूलिंग कॉइल के खुले हुए पाइप में प्लास्टिक नट या टेप से उसे कवर कर ले ताकि उसमें पानी न जाए। आप देख सकते हैं इंडोर यूनिट के कॉइल में चिपचिपा सा डस्ट जम गया है, जिससे कि इंडोर यूनिट में एयर कटिंग का प्रॉब्लम आ रहा है। अब इंडोर यूनिट को जेट पंप के प्रेशर से साफ करेंगे। आप ध्यान दें कि जेट पंप का प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। ज्यादा प्रेशर कूलिंग कॉइल को डैमेज कर सकता है, तो प्रेशर को थोड़ा कम करके साफ करें। एसी में जो एयर थ्रो कम होता है और हवा कम आती है और एयर कटिंग का साउंड आता है, तो आप एसी को इसी तरह साफ करें। यकीन मानिए आपका एसी नए जैसा काम करेगा और बिजली बिल भी बहुत कम हो जाएगा। एयर थ्रो भी काफी बढ़ जाएगा। कचरा बहुत अंदर तक फंसा हुआ है। ये कचरा जेट पंप के प्रेशर से निकलेगा।
सफाई के बाद कूलिंग कॉइल बिल्कुल नए जैसा दिखने लगा है। जल्दबाजी में काम नहीं करें, आराम से करें। जब आपको तसल्ली हो जाए कि कूलिंग कॉइल साफ हो गया है, तभी आप दूसरे पार्ट्स को धोएं। कूलिंग कॉइल इंडोर यूनिट के लिए बहुत ही खास पार्ट्स है, तो इसे पूरा कचरा निकलने तक साफ करते रहे। आप सर्फ पानी से भी अच्छे से साफ कर ले, इससे एसी में आने वाली गंदी स्मेल दूर हो जाएगी। अब सर्फ पानी को साफ पानी से बहा दे। अब कूलिंग कॉइल अच्छे से साफ हो गया है। आप देख सकते हैं ब्लोअर में बहुत ज्यादा कचरा और डस्ट भरा हुआ है। इसको प्रेशर से साफ करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, बिना प्रेशर के प्रॉपर साफ नहीं होता है। आप ब्लोअर साफ कर लेते हैं तो आप यकीन मानिए आपके एसी का फ्लो बिल्कुल नए टाइप हो जाएगा और आपका एसी रूम को जल्दी ठंडा करने लगेगा। अब इसी प्रक्रिया से एसी के सभी पार्ट्स को धो लेंगे।
सभी सामान धोने के बाद आप सामान को थोड़ा देर ऐसे ही छोड़ दे पानी निकलने तक या ब्लोअर की मदद से सूखा ले। उसके बाद आप उसे कॉटन के सूखे कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ ले। सभी सामान को वापस फिट करते हैं। अब इसके बाद ब्लोअर और मोटर को लगाते हैं। फैन मोटर के कवर को भी लगाकर टाइट कर दे।
स्विंग मोटर को भी लगाकर टाइट कर दे। उसके बाद पीसीबी को फिट करके फैन मोटर के कनेक्टर को भी लगा देते हैं। अब इंडोर यूनिट को वापस उसकी जगह में लगा देते हैं। अब इंडोर यूनिट को वापस इंस्टॉल करके पाइप को टाइट करते हैं। अब पतले पाइप को अलंकी टूल्स से थोड़ा खोलकर सर्फ और स्पंज की मदद से लीकेज चेक करते हैं। अगर आपके एसी में लीकेज नहीं है तो आप पूरी गैस खोलकर आउटडोर यूनिट के नट को फिट कर दें।
अब इंडोर यूनिट के पाइप के जॉइंट में अच्छी तरह से टेपिंग कर ले ताकि पानी अंदर न गिरे। उसके बाद आउटडोर सप्लाई वायर को भी टाइट करते हैं। उसके बाद फ्रंट कवर को भी बैठा देते हैं और सभी स्क्रू को लगा दे। उसके बाद फिल्टर नेट को लगाकर कवर को बंद कर दे। उसके बाद सावधानी से स्विंग फ्लैप को भी लगा दे। आप देख सकते हैं आउटडोर में काफी ज्यादा डस्ट जमी हुई है। एसी के आउटडोर यूनिट को आप जेट पंप प्रेशर से क्लीन करें। ध्यान रहे जेट पंप का प्रेशर थोड़ा कम कर ले, ज्यादा प्रेशर कंडेंसर कॉइल को खराब कर सकता है। आप अगर जेट प्रेशर से आउटडोर को क्लीन कर लेते हैं तो आपका एसी बहुत अच्छे से काम करने लगेगा। आउटडोर यूनिट को सामने से साफ करने में ध्यान दे कि सामने फैन मोटर लगी हुई है, पानी फैन मोटर में न जाए, इसका ध्यान रखें। आउटडोर यूनिट को क्लीन करने से आपका एसी बिल्कुल नए एसी की तरह काम करने लगेगा। अब एसी अच्छे से वर्क करने लगा है और ग्रिल टेम्परेचर भी कम होने लगा है और एसी बिल्कुल नए एसी की तरह काम करने लगा है। उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ आ गई हो, तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर कर दे।